क्या आपको भी सर्दी जुकाम खांसी आ रही है? सर्दी जुकाम यानी कफ बढ़ा हुआ है, जिसकी अच्छी दवा है शहद या गुड़ या चूना भी खा सकते हैं। गाय का घी नाक में डालकर सो सकते हैं। हल्दी दूध में डालकर पी सकते हैं। इससे भी आपका खांसी काफ़ी आराम हो जाएगा। और आपको बता दें, अदरक, सौंठ, हल्दी, चूना, किशमिश, दालचीनी, मेवा दाना, इसके साथ काली मिर्च या तुलसी का पत्ता ले सकते हैं। सर्दी खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगा। और आप अदरक का रस उसमें शहद मिलाकर गर्म करके पी लीजिए। ऐसा उपचार कुछ दिन कर लीजिए, आपका सर्दी खांसी जुकाम सब कुछ